So, hi guys and welcome back to my channel. This is Mansi Yadav with you once again. I hope everybody is doing really great. So guys, आज की वीडियो मैं स्टार्ट कर रही हूँ. I know it's very long time, but मैं try करूँगी. I'm going to take. Oh, sorry for that noise. Okay, so guys, आज की वीडियो जो मैं डालने वाली हूँ वो है कि why didn't I join Qatar Airways और why did I went for any of the interviews. मेरी जिंदगी में ना कुछ भी चीजें होती है ना, sometimes I feel like चलो ठीक है, it's okay, let's be. But I feel like I should share my point of view according to you. I should share all my things to you, and I feel like let's make the video and let's share that thing to you so that कि might be कहीं ना कहीं जो मेरा opinion might be कुछ लोगों का opinion हो, might be वो कुछ अपना opinion share कर सके या चीजें अपने अकॉर्डिंग अपनी जॉब से रिलेटेड कोई जॉब से रिलेटेड ही क्वेश्चन है, राइट. सो आई जस्ट थॉट कि मैं शेयर कर देती हूँ. इफ यू हैव समथिंग लाइक दिस इन योर माइंड, आप लोग भी अपनी चीजों को शेयर कर पाओगे एंड यू नो दैट दिस इज योर चैनल. एंड ऑल्सो ये बोलना चाहूंगी, प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करना, डू शेयर दिस वीडियो एंड सब्सक्राइब टू द चैनल बिलो. मेरे को इन्विटेशन आया, डेफिनेटली आई हैव अप्लाइड फॉर द कतर एयरवेज, बट और इसके बाद मेरे रिज्यूमे सेलेक्ट भी हो गया एंड आई गॉट दैट लेटर इन्विटेशन फॉर गोइंग फॉर कतर एयरवेज. मैं वो शेयर भी कर दूंगी लेटर आप लोग के साथ. दैट इंटरव्यू वॉज इन बॉम्बे. सो आई जस्ट थॉट कि मैं इंटरव्यू देने के लिए जाऊँ, बट समहाउ आई फेल्ट लाइक मैं जाऊँ नहीं जाऊँ ना, दोहा में रहना, दैट वुड बी रियली फार फॉर मी बिकॉज स्टेइंग अवे फ्रॉम माई पेरेंट्स, दैट इज वेरी डिफिकल्ट फॉर मी. मैंने खुशी में पहले अप्लाई तो कर दी, लेट्स सी क्या होता है क्या नहीं होता. बट जाते जाते मैं सोचा कि लेट्स मैं ये बोलना चाहूंगी, just because of my parents I didn't apply that because staying away definitely आप ट्रैवल कर सकते हो, बट मुझे लगता है कहीं ना कहीं आप हर दिन हर मंथ you cannot travel. For example, you have to apply for visa and lot of things are there, what I feel. And do let me in the comment section कि आप लोगों को कैसा लगता है सेम चीज के बारे में. बट मुझे जो चीज लगी, what I felt कि I used to stay in Bangalore. सो क्या होता है कि जब बैंगलोर में हम रहते थे कि वो बहुत पास है, नॉट सो लाइक आई कैन नॉट कम और दे कैन नॉट कम तो मेरे को लगता है कि अगर मेरे को जाना है तो आई बी गोइंग, आई हैव टू गो, ऐसा होता था. सो मैं चली जाती थी. सो पर इतनी दूर से ट्रैवल करना, दैट बी रियली डिफिकल्ट फॉर मी एंड फॉर माई फैमिली एज वेल. सो आई जस्ट थॉट सो लेट इट बी, नेक्स्ट टाइम देखते हैं या फिर. बट आई एम not so against all these things not going away here. That is just my personal choice and I'm just sharing that with you. And I don't know about my future. Let's see how it goes, or so let's see what will happen. But for now I'm not going for any of the international airlines, but definitely अगर हुआ तो I will definitely go for walk-in interviews for all of you out there, so that मैं आप लोगों को अपना एक्सपीरियंस या बाकी लोगों का एक्सपीरियंस डेफिनेटली शेयर कर पाऊँ. सो मैं ट्राई करूंगी और डू लेट मी इन द कमेंट सेक्शन एज वेल कि मैं कौन से इंटरव्यूज के लिए जाऊँ जहाँ पर आप मुझे देखना चाहते हो और यू वांट मैं उसकी स्पेसिफिकली वीडियोस जाके बनाऊँ, जाके वॉक इन इंटरव्यूज में जाके बनाऊँ कि कैसे इंटरव्यूज हो रहे हैं, कैसे इन्वायरमेंट है, क्या है. जो डू लेट मी इन द कमेंट सेक्शन कि रिसेंट इंटरव्यूज कौन सा है और कहाँ पर है, जरूर बताना. मैं जरूर जाऊंगी और आप लोग के लिए वीडियो जरूर आएगी. और so this was really a small thing which I wanted to share with you guys, and I hope you will really love this video. और अपना ओपिनियन भी जरूर शेयर करना मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर कि आप लोगों को क्या लगता है, and if you're applying for this applying for international airlines. and एक और चीज बोलना चाहूंगी कि if I do something like if I have an option, definitely, because when you're working with domestic airlines, आप Indian Airlines का काम करते हो, आपको definitely satisfying salary. and जहाँ तक मुझे लगता है कि if you want to earn more, so obviously you have to go away from your family. and what I feel like इतनी पैसे कमा के करना क्या है when you don't have that happiness around you, right? so everybody have a different happiness, मतलब सबके पास कुछ अलग चीजें होती है. so that small things make a difference, and so these were small things what really matters to me. so सोचा कि मैं आप लोग को अपना ओपिनियन शेयर करूँ so that आप लोग कभी इंटरनेशनल एयरलाइंस के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो प्लीज, दैट्स नॉट बैड इफ यू वांट टू, दैट्स नॉट सो मच डिफिकल्ट. बट मुझे लगता है कहीं ना कहीं डिफिकल्ट हो ही जाता है इन द एंड, सो इसलिए मैंने अप्लाई नहीं किया था. बट इफ यू फील लाइक यू कैन, डेफिनेटली इट इज अमेजिंग बिकॉज आपको एक्सप्लोर कर सकते हो पूरा वर्ल्ड. डेफिनेटली गो अहेड एंड डू दैट और बहुत कुछ सीखोगे डेफिनेटली, ठीक है. और घर से अलग रहना, एंड यू विल बी लर्निंग लॉट ऑफ थिंग्स बीइंग एन इंडिपेंडेंट गर्ल.
and moving around the whole world and shopping around whole world. उससे ज़्यादा क्या चाहिए, and उसके साथ साथ कमा भी रहे हो, और भाई उससे बढ़िया क्या ही होगा. So that's cool enough, and I hope you have loved this video. Do let me in the comment section. All of your, I will love to reply all of you out there. Share and subscribe to the channel below. Or see you in the next video. Bye bye, and take care all of my future cabin crew. I love you so much. Bye bye.